इफ्तार में एक बार तो ये ड्रम स्टिक ज़रूर ट्राई करना। वेलकम टू माई रमज़ान सीरीज़ एपिसोड 12। ये रेसिपी ऑनेस्टली बहुत सिंपल है। चिकन थाइस को एक पॉट में बॉईल करेंगे विद पोटैटो, ब्लैक पेपर, सिनेमन और लिटिल सॉल्ट अंटिल इट कुक्स नाइसली। फिर चिकन श्रेड कर लेंगे और बोन्स को क्लीन करके साइड में रख देंगे। श्रेडेड चिकन में मैश्ड पोटैटो, फ्रेश कोरिएंडर, थोड़े स्पाइसेस और लिटिल सॉसेस ऐड करके ब्रिंग एवरीथिंग टुगेदर। फिर एक पोर्शन लेंगे, बीच में चीज़ डालेंगे, बोन प्लेस करके हैंड से ड्रम स्टिक शेप दे देंगे। उसके बाद एग और ब्रेड क्रम्स कोटिंग और फ्राई टिल गोल्डन एंड क्रिस्पी। और बस रेडी है, बाहर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट एंड सो फ्लेवरफुल। और ऐसे ही रमज़ान सीरीज़ के लिए बेबी मैव्स रेल्म को फॉलो करना भूलना मत।